दोस्त, ये लड़की अपनी दोस्त के साथ आज गजब प्रैंक करने के लिए सोचती है और अपनी बॉयफ्रेंड की इस मिट्टी का अंदर ढकने के लिए कहती है ताकि ये लड़की अपनी दोस्त की उल्लू बना सकती है। और तभी ये लड़का अपनी गर्लफ्रेंड के ऊपर मिट्टी डालने लगता है। बहुत कोशिश करने के बाद फाइनली ये लड़की इस मिट्टी के अंदर छुप जाती है और कुछ देर बाद वो लड़की का फ्रेंड यहाँ पर आ जाती है। तभी उस लड़की के साथ ऐसा कुछ हुआ देख के आप लोगों को होश उड़ जाने वाली है। और ये देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आपके प्यारे नाम कमेंट कर दीजिए। लास्ट में वो लड़की जैसे मिट्टी के अंदर से ऊपर उठती है, वो लड़की बहुत घबरा जाती है, वहाँ से भागने लगता है।